हाय गाइस। तो यार आज ना हम टेस्ट करने वाले हैं दाबेली। आई गेस दबेली या दाबेली जो भी बोलते हैं। तो ना ये मैंने खाई अहमदाबाद में। ये जो नॉर्मल पाव होता है ना, उसमें ना स्वीट आलू का टेक्सचर होता है। मतलब जो आलू होता है वो मीठा करके, और पीनट्स होती हैं, नमकीन होती है, ये सब होता है, और अनार वगैरह होता है। और मैंने ना चीज़ दाबेली ली थी, तो इसमें चीज़ स्लाइस भी है छोटा छोटा सा, और इसको चटनी के साथ, मतलब मीठी चटनी के साथ मैंने टेस्ट किया। तो यार इट वाज मतलब यूनिक। हम हमेशा तीखा खाते हैं पाव के साथ, वो वड़ा पाव एंड ऑल, बट ये स्वीट था तो काफ़ी अच्छा लगा मुझे। और ये काफ़ी इजी है घर में बनाना। बस आलू उबाल के उसको थोड़ी देर रोस्ट करके उसमें स्वीट वगैरह मिलाना है, चटनी वगैरह मिलानी है, पीनट्स मिलाने हैं। तो मैं इसे घर पे भी ट्राई करने वाली हूँ। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। बाय बाय।